Hello, my dear children. Today we are going to read the next poem from our course book, and name of the poem is The Kite. Interesting, na? It is written by Harry Ben. I hope you all must be loving to fly kites. सभी लोग पतंग उड़ाते भी होंगे on some occasions. So this poem, written by Harry Ben, he explains the flying of a new kite in the sky. The poet compares the kite with various things to explain its beauty and motion. हम सबको पता है जब काइट ऊपर आकाश में जाती है, उड़ती है आसमान में, तो कितनी सुंदर लगती है. यही इस पोएम में एक्सप्लेन करने की कोशिश की है हैरी बेन ने. तो चलिए लेट्स रीड द पोएम. हाउ ब्राइट ऑन द ब्लू इज़ अ काइट व्हेन इट्स न्यू. तो यहाँ पे ब्लू किसको कहा गया है? स्काई को. इज़ अ काइट व्हेन इट्स न्यू. जब काइट नई नई होती है, व्हेन इट इज़ न्यू, इट लुक्स वेरी ब्राइट एंड ब्यूटिफुल. जब हम पतंग उड़ाते हैं नई पतंग को तो बहुत खूबसूरत लगती है. विद अ डाइव एंड अ डिप. डाइव एंड अ डिप कहा जाता है सॉफ्टनेस एंड फोर्स, यानी कभी वो नीचे आती है, कभी ऊपर जाती है, कभी नीचे कभी ऊपर, जिस तरह से वो डांस करते हुए ऊपर जाती है. इट स्नैप्स इट्स टेल. और उसकी जो टेल है काइट की, वो एक क्रैकिंग साउंड रिलीज़ करती है जो कि सुनने में भी बहुत अच्छा लगता है. द टेल मूव्स रैपिडली अलॉन्ग विद द काइट. तो काइट के बारे में यहाँ पे इस इन लाइन्स में एक्सप्लेन किया गया है अबाउट द फ्लाइंग ऑफ अ काइट इन द स्काई. सो पोएट कह रहे हैं द काइट इज़ लुकिंग ब्राइट एंड न्यू व्हेन इट इज़ फ्लाइंग इन द blue sky. Then soars like a ship with only a sail, as over tides of wind it rides. सो इस स्टैंजा में पोएट ने क्या एक्सप्लेन किया है कि काइट किस तरह से स्काई में फ्लाई कर रही है. सो अकॉर्डिंग टू हिम द काइट राइड्स ओवर द टाइड्स ऑफ विंड. सो यहाँ पे टाइड्स कहा गया है द राइजिंग एंड फॉलिंग वेव्स. जो पतंग ऊपर जा रही है, नीचे आ रही है, कभी हो रही है ना अप एंड डाउन, दैट इज़ टाइड्स की तरह, जैसे समुद्र में लहरें आती है उस तरह. सोर्स लाइक अ शिप. जिस तरह से शिप पानी के अंदर चलती है उस तरह आकाश में काइट चल रही है. विद ओनली अ सेल. तो शिप जब चलती है तो उसके सेल आपने देखा होगा, एक इस तरह का एक शिप पे लगा होता है कपड़ा जैसा, जो कि विंड को अट्रैक्ट करता है, जिसकी वजह से शिप मूव करती है. तो यही सेम काइट के साथ हो रहा है. जैसे जैसे हवा भरती है काइट के आसपास तो काइट और ऊपर जाती है. एज ओवर टाइड्स ऑफ विंड इट राइड्स, क्लाइम्स टू द क्रेस्ट ऑफ अ गस्ट एंड पुल्स. क्लाइम्स टू द क्रेस्ट का मतलब है जब हवा बहुत अच्छी आ रही है तो वो इतनी ऊपर पहुंच जाती है, आकाश में बहुत ऊपर पहुंच जाती है अच्छी हाइट पे. ऑफ अ गस्ट एंड पुल्स. और जिस तरह रश ऑफ विंड का मतलब होता है बहुत ज़ोर से स्ट्रॉन्ग विंड जब चलती है, तो जब बहुत स्ट्रॉन्ग विंड ब्लो होती है तो क्या होता है, जो भी काइट उड़ा रहा होता है, यानी कि जैसे आप पतंग उड़ा रहे हो तो आप क्या करते हो, आप थ्रेड को पुल कर लेते हो, यानी धागे को पुल करते हो. देन सीम्स टू रेस्ट एज विंड फॉल्स. और जैसे ही हवा कम होती है ऐसे लगता है कि काइट जो है वो अब रेस्ट कर रही है. द काइट अपीयर्स टू बी रेस्टिंग. इट डजंट क्लाइम फर्दर. वो और ऊपर नहीं जाती है. जब हवा नहीं होती है तो जहाँ है वहीं रुक जाती है. When string goes slack, you wind it back and run until a new breeze blows and its wings fill and up it goes. तो यहाँ पे स्ट्रिंग कहा गया है धागा, जो आप मांझा बोलते हो, धागा बोलते हो. तो जब वो स्लैक इज़ लूज़, तो जब काइट उड़ाने वाला स्ट्रिंग को लूज़ करता है, यानी कि धागे को लूज़ करता है, तो क्या होता है, बहुत सारा धागा इकट्ठा हो जाता है. यू वाइंड इट बैक. और वो जो धागा इकट्ठा हो गया उसे आप क्या करते हो, रोल कर लेते हो वापस. जो अपनी चरखी होती है उस पर आप वापस उसको रोल करने लगते हो. एंड रन अंटिल अ न्यू ब्रीज ब्लोज. और जैसे ही नई हवा चलती है फिर से ज़ोर से, जैसे ही द विंड स्टार्ट्स ब्लोइंग, द काइट्स विंग, जो पतंग है उसमें हवा भरती है, एंड इट स्टार्ट्स गोइंग अप अगेन. इट्स विंग्स फिल एंड अप इट गोज़. जैसे ही उसके पंखों में हवा भरती है, यानी काइट में हवा भरती है, वैसे ही वो फिर से ऊपर चढ़ने के लिए तैयार हो जाती है. हाउ ब्राइट ऑन द ब्लू इज़ अ काइट व्हेन इट्स न्यू. तो देखिए लाइन्स फिर से रिपीट हुई है. पोएट फिर से कह रहे हैं दैट द काइट लुक्स वेरी ब्राइट एंड वेरी ब्यूटिफुल ऑन अ क्लियर स्काई, बट अ रेगेडर थिंग यू नेवर विल सी. रेगेडर इज स्टोन, यानी फटी हुई काइट. यू नेवर विल सी
when it flaps on a string in the top of a tree. तो यहाँ poet कह रहे हैं that when the kite gets stuck on tree top, it gets torn and gives a poor worn out look which is not liked by anyone. ऐसा होता है ना, जब भी आपकी पतंग कभी किसी पेड़ पे अटक जाती है, अटकते ही वो फट जाती है और फटने के बाद क्या आपको वो काइट अच्छी लगती है? नहीं ना. नो वन लाइक्स दैट काइंड ऑफ काइट. सबको ऐसी काइट पसंद है जो नाचती हुई और हवा में झूमती हुई आकाश में हमें दिखाई देती है. वी डोंट लाइक अ टोन काइट. So children, I hope you have understood the poem completely. Let's quickly read the summary. Summary पढ़ने के बाद हमें जो भी और समझ में नहीं आया है, it will be very clear. So let's go through it. A new kite looks bright when the sky is clear and blue. The kite takes a plunge and bends sideways. Take a plunge का मतलब क्या होता है बेटा? यानी कि एक उड़ान भरना. Its tail produces a cracking noise. तो ये फर्स्ट पैराग्राफ में हमने देखा कि किस तरह से काइट उड़ती है, कैसे ये हवा में ऊपर जाती है और इसकी टेल किस तरह से साउंड निकालती है. Then suddenly the kite rises high like a ship with a sail cloth. जिस तरह शिप आगे बढ़ती है उसी तरह काइट भी आगे बढ़ती है. The kite has only one sail of string. It rides over the strong winds and climbs to their top like a ship. It pulls forward when the wind is strong, but as the wind falls, it also rests for a while. ये हम पैराग्राफ में समझ चुके हैं. काइट बहुत ऊपर जाती है, जैसे ही हवा कम हो जाती है काइट वहीं रेस्ट करने के लिए रुकती है और फिर से जब हवा चलती है तो फिर से वो हवा में डांस करती है. When the thread tied to the kite becomes loose, the flyer rolls the thread back. जब धागा बहुत लूज हो जाता है तो फ्लायर जो उड़ाने वाला है पतंग को वो क्या करता है? धागे को रोल करने लगता है वापस चरखी पे. Then again the flyer runs until the kite is filled with wind and goes up. और जब हवा चलती है दोबारा तो फ्लायर फिर से पतंग को ऊपर चढ़ाता है. On a clear blue sky, the new kite shines, but it gets torn badly when it flaps on the tree top. तो जब काइट की हालत ऐसी हो जाती है, किसी पेड़ पे वो अटक के और फट जाती है, देन इट डजंट लुक ब्यूटिफुल. वो बिल्कुल किसी को भी अच्छी नहीं लगती है. सो चिल्ड्रन, आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस पोएम. इफ देयर इज स्टिल एनी डाउट यू कैन आस्क मी एनी टाइम. हैव अ गुड डे.